बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब खैरियत से होंगे और मेरा चैनल भी देख रहे होंगे और मेरी रेमेडीज और टिप्स से आप सबको फ़ायदा भी मिल रहा होगा। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज का मेरा जो टॉपिक है वो खांसी के ऊपर है। खांसी ना जा रही हो किसी भी सूरत में, मौसमी खांसी कभी भी लग सकती है। कोई खट्टी चीज़ खा ले इंसान, या फिर वैसे कोई बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पी हो जाए, या फिर किसी भी रीज़न की वजह से खांसी हो रही हो, तो उसके लिए आप क्या करें, एक रेमेडी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। उसको आजमाएं। मेरी भी आजमूदा है, मुझे भी खांसी हो गई थी, तो मैंने ये 1 महीना होने लगा था, खांसी मेरी जा ही नहीं रही थी बहुत ज़्यादा। मैंने सिरप भी यूज़ किए थे, कफ सिरप वगैरह, तो नहीं जा रही थी। समटाइम ऐसा होता है कि हमारी छोटी सी घर के ऊपर ही बनी हुई टिप से बहुत ज़्यादा हमें फ़र्क पड़ जाता है। इसके लिए मैंने भी वही यूज़ की थी, तो इसीलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके लिए जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी वो मैं आपको बताती हूँ। इसमें एक तो ये गुड़ चाहिए होगा, ठीक है, गुड़ चाहिए होगा, और फिर ये प्याज का पानी, ये देख लें, ये मैंने ऑलरेडी ये बना कर रखा है, गुड़ और प्याज का पानी। ये इसको मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपने तैयार करना है। गुड़ के और प्याज के पानी को, बहुत अच्छी रेमेडी है, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। आपने करना क्या है, ये तो मेरे पास छोटी चम्मच है ना, बड़ी वाली चम्मच, चले मैं यही वाली ले लेती हूँ। इसमें आपने प्याज का पानी, ये देख लें, टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून। आपने करना कुछ नहीं है, एक कोई फ्राई पैन छोटे साइज़ का ले लें, या फिर छोटे साइज़ की पतीली ले लें, ठीक है। आपको मैं अच्छी तरह से प्रोसेस समझा रही हूँ। छोटे साइज़ की आप पतीली ले लें, पोट ले लें, या फिर एक पैन ले लें, फ्राई पैन, उसमें ये प्याज का पानी 2 चम्मच डालें, ठीक है। और क्या, कच्चा प्याज का पानी ये, फिर 1 टीस्पून, छोटे टीस्पून आपने इसमें गुड़ को डालना है। गुड़, ये दोनों चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स करनी है। मुझे ये गुड़ थोड़ा कम लग रहा है, तो मैं थोड़ा सा और ऐड करूँगी इसमें। ये 1.5 टीस्पून गुड़ और 2 टेबलस्पून आपने प्याज का पानी, इसको फिर लो फ्लेम पर आपने हल्का हल्का सा पकाना है, ठीक है। हल्का सा आप पकाएंगे ना, इसको बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट नहीं बनानी, जिस तरह से ये तैयार हुआ है इस तरह से आपने रेडी करना है पीने के लिए। ये देख लें, इसके कलर में इसके कलर में डिफरेंस है ना, ये पकने के बाद इसका कलर इस तरह से ये देखने आया हुआ है, और ये जो कच्चा प्याज का पानी है और गुड़ है, इसका कलर इस तरह से है। इसको आपने कच्चे वाले प्याज के पानी को और गुड़ को पकाना है, हल्का सा पकाना है, 1-2 मिनट के लिए, बस 2-3 मिनट के लिए आप पकाएंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, इसको उतार लेना है। उतार कर इसको चाहे आप गरम गरम पी लें, चाहे नीम गरम कर कर पी लें, जिस तरह से आपकी तबीयत करती है आप पिएँ। और ऊपर से आपने 1 घंटे तक कुछ नहीं खाना पीना। इसको पीने के बाद कुछ ना खाएं पिएँ, फिर देखिएगा आपकी खांसी दिन में 2-3 बार कीजिए, 2 बार ही बहुत है दिन में, तो फिर आपको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा, खांसी आपकी ख़त्म हो जाएगी। और बस आज के लिए इतना ही। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करें, और मुझे अपनी दुआओं में भी याद रखिए, और अपने कमेंट्स में भी बताइएगा कि आपको कितना फ़र्क पड़ा है। मुझे पड़ा था तो मैंने आपके साथ टिप शेयर की है। थैंक्स फॉर वाचिंग। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।